ताज्या करा, करा। उल्हासनगर शहरात अस्वच्छता पसरवणाऱ्यांवर दंडात्मक कारवाई केली जाणार आहे यासाठी उल्हासनगर महापालिकेने खाजगी कंत्राटदारामार्फत ग्रीन मार्शलची नियुक्ती केली आहे शहरातील दुकानदार फेरीवाले आणि बंदी असलेले प्लास्टिक वापरणारे दुकानदार फेरीवाले यांच्यावर दंडात्मक कारवाई करण्यात येणार आहे कॅम्प चार मधील विनस चौकातील भाजीपाला विक्रेते व फळ विक्रेत्यांवर बंदी घातलेल्या प्लास्टिकवर कारवाई करण्यात आली यावेळी भाजप महिला कार्यकर्त्यांकडून या ग्रीन मार्शल यांना विरोध करण्यात आला मुंबई महापालिका ठाणे महापालिका आणि कल्याण डोंबिवली महापालिकेच्या धर्तीवर शहरात कुठेही कचरा रस्त्यावर कचरा फेकणाऱ्या रस्त्यावर थुंकणाऱ्या उघड्यावर कचरा टाकणाऱ्यांवर दंडात्मक कारवाई ग्रीन मार्शल मार्फत करण्यात येणार आहे महापालिकेचा उद्देश केवळ वसुली करणार नसून त्यांना शिस्त लावणे हा आहे अस्वच्छते बाबत द्यावे लक्ष्य आवाहन मुख्य स्वच्छता निरीक्षक विनोद केने यांनी के हुआ मैं यहाँ से जा रही थी और मेरा परिचय है मैं स्नेहा चौक भाजपा महाराष्ट्र से महासचिव हूँ तो मैं यहाँ से जा रही थी तो मैंने बहुत हल्ला देखा हल्ला देखते हुए मैंने पूछा तो ग्रीन सिटी वाले प्रभाग से आए हैं सिमाती प्रभाग से उनको बोला कि पन्नी बंद कर दो तो और पांच हजार फाइन मार रहे एक फ्रूट वाला पहचान वाला है पूरा सोलह नंबर पैनल वार्ड मेरा है तो मैंने उससे बोला कि अभी तू वार्निंग दे इसके बाद अगर वो पन्निया लाते हैं तो हम फिर कार्रवाई करेंगे तो वो कैसे बोल रहे हैं पाँच हजार का फाइन उनसे भी गलती हुई है ठीक है वो पहले जो पन्निया पड़ी है वो क्या करेंगे वो तो चलाएंगे ही ना उसके बाद अगर आगे से होगा तो देखा जाएगा ग्रीन सिटी वालों को मैंने बोला है आगे से कुछ नहीं होगा मैंने उनसे वादा किया है की कि यहाँ पे कचरा वगैरह कुछ भी नहीं होगा पन्नी से लेकर मैं दुकानदारों से कहूंगी की मेहरबानी करके ग्रीन सिटी को सपोर्ट जो हमारे यहाँ से प्रभाग से आए हैं मेहरबानी करके ये पनिया रखना बंद करें आपकी जब उनके साथ भाषा भाषी हो रही थी तो आपने कुछ दुकानदारों के लिए भी बोला कि शहर में उनके दुकानें बंद करवाओ फिर आप गोर गरीब के पास आओ ये हाँ यस मैंने बोला देखो हमारे जो गोर गरीब है वो पन्नी वाले दुकान पे पन्नी लेने जाते हैं तो वो पनिया बेचते हैं तो ये लेके आते हैं ना मेन वहाँ से बंद करनी चाहिए ये पनिया तो ही हमारे गौर गरीब वहाँ से नहीं लेके आएंगे तो पनियों का मिसाली खलास हो जाएगा तो इसके पीछे आपको तो क्या लगता है क्या अधिकारी है कौन है कैसा है कि वो चल रहा है। नहीं अधिकारी तो अच्छे ऐसी कोई बात नहीं है लेकिन अधिकारियों को वो पनिया पहले बंद करानी चाहिए पनियों के जो बड़े बड़े दुकान है वहाँ ऐसी पहले वो पनिया बंद करानी चाहिए निखिल चवान स्वानंद मीडिया उल्लास नगर ताजा घड़ा घड़ामोड़ न्यूज ला सब्सक्राइब करा बेल आईकॉन वर क्लिक करा